सियोरा वाले भाई 1000 रुपये भाड़ा दे देना आप, 18,500 रुपये गाड़ी वाले को दे देना मेरे भाई। ये है अम्मा, ये 2 बच्चे, दोनों बकरे हैं। आराम से देख लो मेरे भाई, कोई किस्म की बात नहीं करना, भाई बंदी सलामत रहे भाई। ये लो, कल तुम्हारे वो भी आ रहे जबलपुर वाली, जिनको माल आल आप लोग देते हो, वही बहुत तारीफ़ कर रहे थे हमारी। ठीक है, जल्दी से पापा को वीडियो दिखा दो, लोड होने जा रही है, पानी भी पिला दी है। ठीक है भैया, 18,500 ऑटो वाले को दे देना, 1000 उसका भाड़ा अलग। ठीक है, ले।